इस रेगिस्तान में एक एक चीज मिलता है, हम लोग को खुद पता नहीं रहा। जब यहाँ का आदमी ले जाते हैं तब पूछते हैं तो क्या है, तो बताते हैं ये रेगिस्तान के तरबूज है। देखिए रेगिस्तान के तरबूज है, पक गया है इतना अच्छा, लेकिन इसका बीज है बहुत ज्यादा। इसको निकाल के और सुखा कर अब भूज के खाने पर खांसी उसी जो लगी नहीं आता है। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, देखिए बहुत कीमती है। तो ये आए ले जाने के लिए तोड़कर, कि एक दोस्त बोला है कि अगर मिले रमेश भेड़ चराने में तो मेरे को देने आए ले जाने के लिए।